ये है प्यारे बच्चों एक्सकवेटर। एक्सकवेटर को हिंदी में खुदाई करने वाली मशीन कहते हैं। ये जमीन खोदने का काम करता है। ये है प्यारे बच्चों बुलडोजर। बुलडोजर को हिंदी में मिट्टी हटाने वाली मशीन कहते हैं। ये बड़ी बड़ी मिट्टी को धक्का देता है। ये है प्यारे बच्चों क्रेन। क्रेन को हिंदी में भारी सामान उठाने वाली मशीन कहते हैं। ये ऊंचाई पर सामान उठाती है। ये है प्यारे बच्चों ट्रक। ट्रक को हिंदी में माल ढोने वाला वाहन कहते हैं। ये सामान एक जगह से दूसरी जगह ले जाता है। ये है प्यारे बच्चों ट्रैक्टर। ट्रैक्टर को हिंदी में खेती करने वाली गाड़ी कहते हैं। इससे खेत जोते जाते हैं। ये है प्यारे बच्चों मिक्सर मशीन। मिक्सर मशीन को हिंदी में सीमेंट मिलाने की मशीन कहते हैं। इससे सीमेंट और रेत मिलती है। ये है प्यारे बच्चों रोलर। रोलर को हिंदी में सड़क दबाने वाली मशीन कहते हैं। ये सड़क को बराबर करता है। ये है प्यारे बच्चों ड्रिल मशीन। ड्रिल मशीन को हिंदी में छेद करने वाली मशीन कहते हैं। इससे दीवार में छेद किया जाता है। ये है प्यारे बच्चों फोकलिफ्ट। फोकलिफ्ट को हिंदी में सामान उठाने वाली गाड़ी कहते हैं। ये गोदाम में सामान उठाती है। ये है प्यारे बच्चों लोडर। लोडर को हिंदी में मिट्टी और पत्थर उठाने वाली मशीन कहते हैं। ये है प्यारे बच्चों डंप ट्रक। डंप ट्रक को हिंदी में मिट्टी गिराने वाला ट्रक कहते हैं। ये है प्यारे बच्चों बैकहो। बैकहो को हिंदी में खुदाई करने वाली मशीन कहते हैं। ये है प्यारे बच्चों रोड कटर। रोड कटर को हिंदी में सड़क काटने वाली मशीन कहते हैं। ये है प्यारे बच्चों कंक्रीट पंप। कंक्रीट पंप को हिंदी में सीमेंट ऊपर पहुंचाने वाली मशीन कहते हैं। ये है प्यारे बच्चों पाइल ड्राइवर। पाइल ड्राइवर को हिंदी में खंबा गाड़ने वाली मशीन कहते हैं। ये है प्यारे बच्चों ग्रेडर। ग्रेडर को हिंदी में सड़क समतल करने वाली मशीन कहते हैं। ये है प्यारे बच्चों कंपैक्टर। कंपैक्टर को हिंदी में मिट्टी दबाने वाली मशीन कहते हैं। ये है प्यारे बच्चों वाटर टैंकर। वाटर टैंकर को हिंदी में पानी ढोने वाली गाड़ी कहते हैं। ये है प्यारे बच्चों एस्फाल्ट पेवर। एस्फाल्ट पेवर को हिंदी में सड़क बनाने वाली मशीन कहते हैं। ये है प्यारे बच्चों जैक हैमर। जैक हैमर को हिंदी में कंक्रीट तोड़ने वाली मशीन कहते हैं।